हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं सब ठीक होंगे। दोस्तों मैं जावेद खान, आप देख रहे हैं जेके प्रीम हेल्थ चैनल। आज की इस वीडियो बस मैं अनबॉक्सिंग करने वाला हूं कंट्रोल डी नेबुलाइज़र की। तो ये थोड़ा फॉर्म में है, इसको मैं अभी खोलूंगा। दोस्तों ये स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, ये मैंने खुद खरीद, मेरे घर में इसकी ज़रूरत थी तो मैं ये अमेजोन से लिया हूँ। तो चलिए इसका अनबॉक्सिंग करते हैं। तो फाइनली दोस्तों हम लोग अमेजोन से जो मंगाए थे नेबुलाइज़र वो अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो चलिए तो निकाल लेते हैं पहले। बहुत ही तगड़ा प्लास्टिक दिया है। ये रहा कंट्रोल डी नेबुलाइज़र। अरे ये क्या है? CID। इसमें कुछ मिल जाते हैं स्टिकर वगैरह, इसमें सब लिखा हुआ है क्या पेमेंट है। तो इसको साइड करते हैं और कंट्रोल डी नेबुलाइज़र की अनबॉक्सिंग करते हैं। दोस्तों ये आप ख़रीद सकते हैं जब आपको ऐसी प्रॉब्लम हो, आप डॉक्टर से सलाह लेके ही खरीदें। इसमें हमको मिल जाता है वही पाइप और मास्क लगाने वाला। खुल नहीं रहा। ये रहा वो जहाँ दवाई डालते हैं, इसको साइड करते हैं। ये रहा मास्क, ये बच्चे के लिए है और ये जो बड़े हैं बूढ़े उसके लिए। दो टाइप पे दिया जाता है, ऐसे तो सब में देते हैं लेकिन। और इसको साइड करते हैं। और ये पाइप। चलिए मैन आते हैं मशीन पर। ये रहा मशीन, इसमें भी कुछ दिया हुआ है कागज पर। इसमें कुछ दिया है कि कैसे लगाना है, क्या करना है। इसको साइड करते हैं। इसमें फंसा हुआ है इसका वायर। ये रहा मैन मशीन। तो चलिए इसको खोलते हैं पहले। तो ये रहा कंट्रोल डी नेबुलाइज़र जो हम अमेजोन से मंगाए थे। चलिए इसको चेक करते हैं कि ये चल रहा है कि नहीं। पहले इसको लगा देते हैं। ये तो चल रहा है, बहुत ही अच्छी इसकी आवाज़ भी। इसका जो पाइप है वो पाइप यहाँ लगाने का है। ऐसे तो आप देखे होंगे अनबॉक्सिंग बहुत ही बढ़िया बढ़िया, लेकिन थोड़ा मैं भी दिखा देता हूँ आपको। ये यहाँ लगाते हैं ऐसे करके। और ये यहाँ पे। उसके बाद यहाँ जो है अपना वो दवाई डॉक्टर लोग जो उसके अनुसार जो बच्चा है तो बच्चा टाइप की ml हिसाब देते हैं। तो चलिए इसको रखते हैं आप चाहे उसके लिए। तो चलिए इसको डालते हैं पहले।